चलो दोस्तों, देखते हैं किस देश का ट्रैप सबसे अच्छा है। सबसे पहले पाकिस्तान के ट्रैप का परीक्षण करते हैं, जो एक ट्रैम्पोलिन की तरह काम करता है। इसे आजमाने पर यह आसानी से जीत जाता है। फिर बांग्लादेश के ट्रैप का परीक्षण करते हैं, जो ट्रैम्पोलिन की तरह काम करता है और ये भी आसानी से जीत जाता है। अंत में भारत के ट्रैप की बारी आती है। इसे देखने से पहले यदि आप इस वीडियो को लाइक करते हैं और चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपको रास्ते में सोने की चेन मिल सकती है। अरे हाँ, अपने देश का नाम जरूर बताएं। अंत में भारत का ट्रैप आसानी से